गाँव के कुछ मसाइल हैं उस पर भी फिक्र करनी चाहिए हम लोगों को। कोई तो खराब हो, मिसाल के तौर पर फजर में 3 आदमी नमाजी होते हैं, फजर में 3 आदमी नमाजी होते हैं। कौन गाँव का आदमी आएगा नमाज करने? हम सब लोग मुसलमान हैं, बात करने लगे तो सब आलिम हैं, कोई जाहिल नहीं। आप लोग नमाज पढ़ो, आप जुमा की नमाज पढ़ने मस्जिद में आते हैं, पंखा चलता है, सफाई होती है, खर्चे हैं मस्जिद के, आप लोग 10 रुपया भी हर हफ्ते में मस्जिद में नहीं दे सकते? इस लायक आप लोग नहीं है, क्यों नहीं देते आप मस्जिद में पैसे? मस्जिद अल्लाह का घर है, इसके पंखे के बिल, मीटर के बिल कौन भरेगा? इसी गांव का मुसलमान भरेगा, दूसरा आगे भरेगा। तीसरी बात कि ईदगाह सिर्फ ईद के दिन शुक्र की जाएगी या बीच में भी बैठ करके ईदगाह बनाएंगे हम, या उसी जमीन पर उसी तरीके से हम नमाज पढ़ते रहेंगे? उसकी फिक्र कौन करेगा? यही हिरोनी का लोग करेगा। एक छोटी मस्जिद उधर तामीर हुई पश्चिम तरफ, उसकी तामीर क्यों नहीं हो रही है? उसकी हालत आपने देखा अपने गांव के लोगों ने? वजू करने का सिस्टम नहीं, मुअज्जिन नहीं, नमाजी नहीं। आखिर अपने गांव के ही लोग फिक्र करेंगे कि कोई दूसरा आएगा? आज हमारे गांव के कब्रिस्तान में जाने का रास्ता नहीं, कोई तो रास्ता निकालिए। गांव के लोगों को ही इसकी फिक्र करनी होगी, दूसरे गांव का लोग नहीं आएगा। आपने ये मस्जिद के इंतजामिया को कभी पूछा कि मुअज्जिन को या इमाम को तनख्वाह कहाँ से आता है, कौन देता है? क्यों नहीं आप पूछते? आप मुसलमान हैं, हिरोनी के हैं, ये जामा मस्जिद है, इमाम की तनख्वाह वक्त पर क्यों नहीं मिलती? इमाम कहाँ से खाना खाता है, कहाँ से कपड़ा पहनता है? आप फिक्र क्यों नहीं करते? हम आवाज दे रहे हैं अपने हिरोनी के मुसलमानों से, तमाम भाइयों से, तमाम एक एक अफराद से कि मस्जिद की फिक्र कर लो। अभी मौलाना ने तकरीर में सारी बात कही है,